तो हेलो गाइस, मैं हूँ आदर्श। मैं आया था आज पापा के तालाब पे। पापा मार रहे थे मछली तो मुझे बुलाया था हिसाब करने। तो यहाँ पे जाल का नजर लगा लिए थे। उसके बाद सबको मिलके जाल को तानने का काम स्टार्ट कर दी गाइस। उसके बाद मछली तो आ गया था, पर अब इसे पानी से धोएंगे गाइस। इसमें बहुत सारे मिट्टी लगे थे गाइस। पानी से धोने के बाद इन मछलियों को निकालते हैं। अब मछली को निकालते गाइस। देखिए देसी मंगल यहाँ पे निकल चुका है। मछली को निकाल लेते गाइस, सारे मछलियों को। देखिए तरह तरह के मछली फंसे जाल में। अब इन्हें डब्बों में भर लेते हैं गाइस। उसके बाद सेल करना स्टार्ट करते हैं मछलियों को। डायरी में पूरा हिसाब लिखना पड़ता है गाइस। डेट सब लिखने के बाद हम मछली को सेल करना स्टार्ट कर लेते हैं गाइस। हमारा आज टोटल इनकम हुआ 3720 रुपये। यही तो करते हैं एंड ब्लॉग को।